हाय एवरीवन, कैसे हो। मैं शुदीप, आप देख रहे हो टेक्निक यूट्यूब चैनल। तो उसके पहले सब लोग को हैप्पी न्यू ईयर। और आज के दिन में जो वीडियो बनाने वाला हूँ और ये ऑडियो कट के ऊपर है, जो मैंने वादा किया था कि इसकी साउंड क्वालिटी सब कुछ टेस्ट करके बताऊंगा। तो मैंने ये एम्पलीफायर मैंने खुद हाथों से बनाया हुआ हूँ, तो इसके थ्रू ही मैं आज आपको साउंड टेस्ट करके बताऊंगा। तो चलिए इसकी कनेक्शन कर लेते हैं। तो पहले देख सकते हो इधर पे ऑडियो आउट पोर्ट दिया हुआ है और इधर पे ऑडियो वोल्टेज इन, यानी आप इसमें पावर इनपुट कर सकते हो 5 वोल्ट 2 एम्पियर में। आप ऑन एम्पियर भी दे सकते हो, देख सकते हो इधर पे इसकी पिन दी हुई है और इधर पे ये 4 पिन दिया हुआ है, देख सकते हो। पहले वाले एंटेना, फिर ऑडियो आउट आर, फिर ग्राउंड, फिर एल। दिख रही होगी आपको, ये देखिए, ये देखिए एकदम क्लियर दिख रही है, आप देख सकते हो। तो चलिए इसकी कनेक्शन में कर लेता हूँ। तो मैंने पहले ही एक आरसी केबल के साथ ये कनेक्ट कर चुका हूँ, क्योंकि मेरे पास ये डायरेक्ट कोई पोर्ट नहीं था। मैं आरसी कट की मदद से चलाता हूँ। तो देखिए ये मैंने कनेक्ट कर लिया, आरएल शॉर्ट करके इसके साथ कनेक्ट कर दिया और ग्राउंड हॉट वाली वायर में मैं कनेक्ट कर दे चुका हूँ। तो चलिए इस कट में हम ऑडियो इनपुट भी कर देते हैं और ये जो 5 वोल्ट आउटपुट है वो भी कनेक्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हो मैंने इनपुट करके लाइन भी दे दिया है। मेरे ये पीछे की तरफ एक स्विच था, तो इसकी मदद से मैंने लाइन, देख सकते हो। मैं फिर ऑन ऑफ करके दिखाता हूँ, देखिए। तो मेरे और एक फ़ोन की मदद से मैं ब्लूटूथ कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो ब्लूटूथ कनेक्ट भी हो चुका है। तो चलिए एक सॉन्ग तो प्ले नहीं कर सकते, लेकिन एनसीएस म्यूजिक आपको प्ले करके दिखाता। तो देख सकते हो मैंने ये कनेक्ट कर लिया है, ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट भी है। तो चलिए एक ये ऑडियो पिन में इसके साथ कनेक्ट कर देता हूँ, फिर आपको इसकी साउंड क्वालिटी पता चल जाएगी। तो आपको पता चल रही होगी, आप देख सकते हो। मैं मोड चेंज करके बताता हूँ। देखिए इसका न्यू मोड, आपको तो पता ही चल रही होगी, साउंड चेंज हो रहा है। देखिए आप इसके थ्रू बेस, टोन कुछ भी चेंज कर सकते हो। आपको बेस ज़्यादा चाहिए तो आपके लिए ये मोड सही है, CLR। ये मोड बहुत ही अच्छा है, इसके थ्रू बेस बहुत ही अच्छा आता है। और ये देखिए चेंज हो रहा है। तो मैं चलिए आपको पेन ड्राइव की मदद से चला के दिखाऊंगा। तो देखिए मैंने पेन ड्राइव ऑन भी कर दिया हूँ। ये सॉन्ग ज़्यादा देर तक मैं प्ले नहीं कर सकता, कॉपीराइट पड़ जाएगा। तो मैं नेक्स्ट प्ले कर देता हूँ। देख सकते हैं नंबर के थ्रू आप चेंज भी कर सकते हैं, जितने नंबर चाहे आप। देखिए देखिए आप ऑक्स एंड TF कट की मदद से भी चला सकते। ये बहुत ही अच्छा USB कार्ड है। तो अब ये रिमोट के थ्रू अब मैं कंट्रोल कर रहा था, आप भी कंट्रोल कर सकते हैं रिमोट के थ्रू। और इधर पे बटन भी दिया हुआ है, अब अगर रिमोट से नहीं चाहते अब बटन से भी प्ले कर सकते। सॉन्ग को स्पीड या स्लो में भी चला सकते, बहुत ही अच्छा है। तो चलिए आज का वीडियो इतना तक ही था। आपको ये ऑडियो टेस्टिंग वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो कमेंट करना मत भूलिए, और मैं इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इसके पहले जो वीडियो इसके बारे में बनाया था वो भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर ये एम्पलीफायर का वीडियो आपको देखना है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि भाई आपका वो हैंडमेड एम्पलीफायर का वीडियो देखना है। तो मैं इसकी भी वीडियो बहुत ही जल्दी ला कर आपको दिखाऊंगा। फिर से एक बार बोलता हूँ सबको हैप्पी न्यू ईयर एंड गुड बाय। आज के लिए इतना ही था, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए आप सब लोग बहुत ही अच्छे रहे, बस इतना ही।